टाटा इंट्रा V30 इस गाड़ी का अल्टरनेटर बेल्ट टूट गया था। अल्टरनेटर बेल्ट टूटने की वजह से गाड़ी कभी भी ब्रेकडाउन हो सकती है, बैटरी चार्ज नहीं होती है। बैटरी चार्ज नहीं होंगी तो गाड़ी आगे नहीं जाएगी। इससे स्टीयरिंग भी हार्ड होता है और गाड़ी में चेक इंजन और सब लाइट आ जाती है। इसीलिए